सुलेमान बिन अब्दुल मलिक सोने का ताज सर पे रखने वाला कीमती हीरों से जड़ा हुआ कीमती लिबास पहनने वाला दुनिया से गया उसके बेटे लोगों ने भीख मांगते हुए बगदाद की गलियों में देखी ये है वल सालेहात नेकियां बाकी रहती हैं उनका असर बाकी रहता है नस्लों पे रहता है रईसुलमु मुफस्सिरीन हजरत अब्दुल्लाबन अब्बास रजी अल्लाह नुमा इसी आयत के तहत फरमाते हैं इंसान जब नेकी का रास्ता इख्तियार करता है अल्लाह उसकी कफालत फरमाते हैं उसकी औलाद की कफालत फरमाते हैं उसके औलाद की औलाद की कफालत फरमाते हैं हत्या कि उसके साथ मोहब्बत करने वाले और उसके पड़ोस में रहने वालों की भी अल्लाह कफालत फरमाते हैं नेकी की ताकत को समझो रमजान नेकी की तरकीब दे रहा है गुनाहगार से गुनाहगार भी नेकी का किसी न किसी दर्जे में बाकी ग्यारह महीनों के मुकाबले में ज्यादा अहतमाम करते हुए नजर आता है क्यों एक दिन आना है सूर्य काफ आए तुम खोलो जरा अल्लाह की अदालत होगी मैं अल्लाह के सामने खड़ा हूंगा ना मुझे तर्जमान और ट्रांसलेटर की जरूरत होगी ना मुझे वकील लाने की जरूरत होगी ना मुझे किसी सफारशी की जरूरत पड़ेगी ना अपने अंदाज बयान को अपनी गुफ्तगु को अच्छे तरीके से बयान करने के लिए महंगे वकील की जरूरत पड़ेगी मैं अकेले अपने अल्लाह के सामने खड़ा हूँ और मेरा रब कहेगा दयाल किताब इसका अमलनामा खोल दिया जाए मेरा अमल मेरी नजरों के सामने मेरे हाथों के सामने खोल दिया जाएगा मुझे कहा जाएगा किताब अपना अमल खुद पढ़ मैं पठान हूँ तो मुझे अरबी नहीं आती जी आर्भी, जी आर्भी, जी आर्भी, जी मैं किधर से अरबी ट्रांसलेटर को ढूंढ के लाऊं? मैं तो इंग्लिश समझता हूँ मैं तो हिंद को पंजाबी सिराय की सिंधी समझता हूँ नहीं अमलनामा खुल गया अब जो कुछ तूने किया है वो तुम्हें यहाँ एक एक करके नजर आएगा जरूरत नहीं है किसी को बुलाने की पढ़ते जाओ किताबक अपनी जबान से पढ़ो मैंने ये किया आज जबान कहती है ना, नहीं किया करके ज़बान कहती है नहीं किया वहां वही जबान कहेगी किताबक जरा इसी जबान से पढ़ो आज पता तो चले ना कि अल्लाह की अदालत किसे कहते हैं पता तो चले ना कि दुनिया की अदालतें क्या थी तुम्हें भी पता हो किम किसे कहते हैं तुम्हें भी पता चले ना कि रात की तारीकी में गुनाह करके तू क्या समझता था तुझे देखने वाला कोई नहीं राजों के राज सामने कर दिए जाएंगे खोल दिए जाएंगे एक किताब अपना अमलनामा पढ़ वो दयाल किताब पढ़ना शुरू किया कप कपी तारी हो गई जिसम लर लगा घबराहट तारी हो गई फतर अल मुजरिमीन मुशफिकीन मिम्मा फी उस अमलनामे को देखकर कर मुजरिम काम पड़े होंगे ऐ मेरे प्यारे हबीब आपको नजर आएगा अब देखेंगे हर बंदा देखेगा मैदान हशर में लोग काम पड़े हैं क्यों ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها हाय मैं तबाह हो गया मैं बर्बाद हो गया मैं लुट गया ये क्या हुआ इस अमल नामे ने तो मेरा छोटा बड़ा हर अमल अपने अंदर समेटा हुआ है मा मैं हाज़िरा जो किया था सब हाजिर और मौजूद होगा वाला यजल मब्बू का अहदा यहाँ मेरी फाइल गायब भी हो सकती है मैंने दफ्तर में फाइल जमा करवा दी इस पे गौर कीजिए मैं मजलूम हूँ फाइल गायब हो गई दोबारा मुरतब करो उधर फाइल भेजो इधर भेजो कोई जरूरत नहीं न जिब्राइल के पास फाइल ले जाने की ना मिकाइल के पास ले जाने की ना किसी और के पास ले जाने की अपनी फाइल खुद अपने हाथ में रखो ये खोल दी गई पढ़ना शुरू करो अब कांपा खुद कह रहा है जो कुछ किया था आज मेरे सामने आ गया तो फिर उस वक्त पता होगा कि नेकी की ताकत क्या है फिर समझ आएगी वल बाकी तो साले हाथ कमाना क्या था